सारे चीर छुप न पाओगे शुजा। ये आवाज है उन हजारों मोरों की जिनका घर उजाड़ा जा रहा है। हैदराबाद के लंग्स कहे जाने वाले कंची गाची बोली 400 एकड़ फॉरेस्ट लैंड को जेसीबी से हटाया जा रहा है। ये सिर्फ हैदराबाद की कहानी नहीं है। देश में 13,000 वर्ग किलोमीटर यानी 10 दिल्ली जितना फॉरेस्ट एरिया खतरे में।